أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي الزهراء محمد اللهم صل على محمد وعلى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين المكرمين الميامين واللعن على أعدائهم أجمعين من ليلنا هذا إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله الحكيم في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون صدق الله العلي العظيم. ناظرین گرامی, ماہ محرم الحرام کی یہ ساتویں رات ہے اور دن جو گزرا وہ چھٹا دن تھا. کائنات میں غم اور عزائے سید الشہداء کا ایک ایسا موسم چھایا ہوا ہے کہ جس موسم میں ہر پاک دل عزادار ہے, ہر وہ انسان کہ جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے طیب و طاہر ہستیوں سے وابستہ رکھا ہے, اشکبار ہے. ایسا کیوں نہ ہو کہ اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ وعدہ ہے کہ جس اللہ کے بندے نے اس کے ذکر کو, اس کے دین کو اور اس کے قانون کو زندہ رکھنے کے لیے اپنا سب کچھ قربان کر دیا, اس کے ذکر کو اللہ سبحانہ وتعالی قیامت تک زندہ رکھے گا اور اس ذکر کو کبھی بھی موت نہیں آ سکتی. اس محرم میں ہمارا عنوان اور ایک کلی موضوع عاشوراء آج کے آئینے میں ہے کہ ہم اس واقعے کربلا کو آج کے حالات کے ساتھ دیکھیں, سمجھیں اور اپنے آپ کا جائزہ لیں کہ اگر ہم ہمارے اپنے اس زمانے میں اس طرح کے کسی واقعے سے دوچار ہوں گے تو ہم کہاں پر, کس کے ساتھ اور کس طرح کا رد عمل ظاہر کریں گے. یہ ایک بہت اہم سوال ہے اور اس عشرے میں مسلسل آپ نے اسی موضوع پر گفتگو سنی ہے. آج میں چاہوں گا کہ اسی ایک سوال کا جواب حاصل کروں اور آپ کو اس سوال کے جواب کے ساتھ آگے لے کے چلوں کہ آخر کیا خاص بات ہے واقعہ کربلا میں کہ جو 1400 سال کے بعد بھی نہ تنہا زندہ ہے بلکہ مسلسل اس میں تازگی پیدا ہوتی چلی جاتی ہے. ہر سال ایسے لگتا ہے جیسے مزید اس غم میں تازگی پیدا ہو گئی ہو, ایسے لگتا ہے جیسے یہ غم اتنا ہرا ہو گیا ہے کہ گزشتہ سالوں سے زیادہ اس کے اثرات نمایاں ہیں. یہ آخر کس وجہ سے ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے کیونکہ تاریخ میں اگر خالی شہادتوں کی بات ہے تو بہت ساری شہادتیں ہوئی ہیں. حضرت آدم کی اولاد دو اور ایک قاتل اور دوسرا مقتول, مظلوم کا خون روئے زمین پر حضرت حابیل علیہ الصلوۃ والسلام کا بہ گیا, تو یہ سلسلہ وہیں سے شروع ہو گیا ہے. مسلسل اس طرح کی جو ہے داستانیں آپ کو پڑھنے اور سننے کو ملتی ہیں. انبیاء علیہ السلام کے اندر بھی بہت سارے, حضرت یحییٰ کا قصہ سن لیجئے اور اس کے بعد جو حالات
दुश्मनों ने, कातिलों ने और संगदिलों ने जुल्म और बर्बरियत का बाजार करके, मजलूम बाजार गर्म करके मजलूम तरीन इंसानों को जो है वो शहीद किया। और शहादत की दास्तानें भी कोई कम नहीं है तारीख के उस बड़े शहर में कि जिसके अंदर हजारों नहीं, लाखों नहीं, करोड़ों कहानियां और दास्तानें मजलूमियत जो है वो नजर आती हैं। मगर तारीख में ऐसा भी है कि हर गम और हर वाकया एक मुद्दत के बाद पुराना हो जाता है, कोहना हो जाता है और फिर तारीख के कब्रिस्तान में वो दफन भी हो जाता है। उसकी तरफ कोई मुतवज्जे नहीं होता, उसकी तरफ सिर्फ कुछ मुहक्किकीन हैं, शायद किताबों से उन वाकयात की तरफ तवज्जो दें, मगर आम तौर से उनकी यादों को कोई जिंदा नहीं रखता है। क्या बात है कि एक दिन का वाकया, रोजे आशूरा, जो कुछ करबला की सरजमीन पर हुआ वो इस कदर अहम हो गया कि कयामत तक इस वाकये को दोहराया जाता है, उसकी याद को ताजा की जाती है और मुसलसल एक बहुत बड़ी तादाद में इंसान उस याद को ताजा करने का फरीजा निभाते हैं। आखिर वजह क्या है, सबब क्या है? तो आइए हम इसके जवाब में तीन अहम बातों को आपके सामने रखें। पहली बात यह है कि वाकए करबला में जो उस वाकए का इमाम है, हीरो है और उस वाकए का सही मानों में डिवाइन लीडरशिप अपने हाथ में लिए हुए है वो है रसूल अकरम के नवासे मौलाए कायनात अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के दूसरे फरजंद और सैयदए कायनात सलामुल्लाह अलैहा के सबसे चहीते और लाडिले फरजंद इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मारिफत हासिल करने की जरूरत है। सहाबा के लिए भी मारिफत हासिल करना बहुत जरूरी था। यही वजह है कि सरकार दो आलम बार बार इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तारुफ करवाया करते थे, कभी मेंबर से, कभी मस्जिद में, कभी सजदे को तूल देकर, कभी दोष पर अपने सवार करके, कभी चादर में समेट कर इनको इकट्ठा करके, कभी इनके साथ खेल के, कभी इनके साथ लोगों के दरमियान अपनी मोहब्बत और उल्फत का बरमला इजहार करके मुख्तलिफ तरीकों से आपका तारुफ फरमाया है। और जब भी मौका मिलता कि सहाबा मौजूद होते और आप तक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तशरीफ लाते तो आप ये फरमाते कि हादा हुसैन फारिफू हो, ये हुसैन है इसको पहचानो। क्या सहाबा किराम को ये नहीं मालूम था कि ये नवासे रसूल हैं और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस नवासे का नाम हुसैन है, तो ये बार बार तारुफ क्यों करा रहे हैं? ये सिर्फ जाहिरी नाम या रिश्ते का तारुफ नहीं था बल्कि हुसैन अलैहिस्सलाम की हकीकत बातिनी और मानवी की तरफ सहाबा किराम को मुतवज्जे फरमा रहे थे कि हुसैन कोई मामूली बच्चा नहीं है, हुसैन का मेरे साथ रिश्ता कोई खानदानी या नस्ली या खूनी नहीं है, बल्कि सरकार ने बार बार ये जो फरमाया हुसैन मिन्नी व अना मिनल हुसैन, हुसैन मुझसे है और मैं भी हुसैन से हूं। अब हुसैन अल्लाह के नबी से हैं ये तो हर किसी की समझ में आता है, मगर रसूलुल्लाह भी हुसैन से हैं इसकी वजाहत की जरूरत है। चुनाचे आप अल्हम्दुलिल्लाह जानते हैं, यानी रसूल अकरम का
दीन रसूल अकरम की शरीयत, रसूल अकरम की शनाख्त और पहचान वाबस्ता है मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की कुर्बानियों के साथ। यानी हुसैन अलैहिस्सलाम अगर अपने उस आलम जर में दिए हुए वादे को पूरा न करेंगे तो ना रसूल अकरम की पहचान बाकी रहेगी, ना रसूल अकरम की शरीयत बाकी रहेगी, ना रसूल अकरम का दीन बाकी रहेगा। खाली रसूल अकरम का ही नहीं बल्कि 124,000 अनबिया की मेहनतों को मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस एक दिन की अजीम कुर्बानी से बचा लिया। तो यहां से ये बात साबित होती है कि मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की वो शख्सियत है कि जिसको अल्लाह सुभानहु ताला ने आलम जर ही में चुन लिया था इस अजीम कारनामे के लिए, दीन के तहफ्फुज और दीन की बका और दीन को कयामत तक पायदार रखने के लिए कुछ ऐसी कुर्बानी की जरूरत थी कि जो न हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुमकिन थी, न हजरत नूह अलैहिस्सलाम से मुमकिन थी, न हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम से मुमकिन थी, न हजरत ईसा और हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से इसका कोई इम्कान नजर आ रहा था, न किसी और नबी से ही ये काम हो सकता था। ये काम खालिस सिर्फ हुसैन अलैहिस्सलाम का था। इसलिए आपसे अल्लाह ने आलम जर में वादा लिया कि हुसैन तुमसे मैं वादा लेता हूं, क्या तुम मेरे दीन को बचाने के लिए अपना सब कुछ कुर्बान करोगे? हुसैन ने उस आलम जर में वादा किया और उसके बाद इंसानों को खल्क किया, इंसानों की सारी जिम्मेदारियां बताई और इंसानों के लिए सारी सहूलतों को भी अल्लाह सुबहानु ताला ने मुहैया फरमाया। आदम अलैहिस्सलाम से लेके आखिरी नबी तक और नबी मुकर्रम के बाद से मौला अली अलैहिस्सलाम की जिंदगी तक, फिर आगे इमाम हसन मुज्तबा की जिंदगी में, फिर मौला हुसैन अलैहिस्सलाम की जिंदगी में आशुरा के दिन तक इसी वाकये को हर किसी के सामने पेश किया गया और अनबिया अलैहिस्सलाम को अच्छी तरह से खबर दी जा चुकी थी। यही वजह है कि ये गम शहादत के बाद जो अब तक जिंदा है वो शहादत से पहले भी जिंदा रहा है, यानी आलम जर से ही शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का तज़करा अल्लाह सुबहानहु ताला ने जिंदा रखा था और खुद मौला हुसैन को भी सरकार दो आलम ने शहादत की खबर देकर खुद भी गिरिया किया है और बाकी अहले हरम को भी गिरिया करने पर मजबूर किया है। ये कोई ऐसी दास्तान नहीं है कि जिसको हम तारीख का नाम दें, ये कोई ऐसी दास्तान नहीं है कि जिसको हम किसी एक मकसद, किसी एक मंतका इलाका या किसी एक गुरोह या किसी एक खानदान से मुंसलिक करके महदूद कर दें। नहीं, ये एक ऐसा वाकया है कि जिसका वजूद आफाकी है, तज़किरा भी उसका आफाकी है। उसका तज़किरा अगर अभी तक जिंदा है तो उसके पीछे राज यही है कि अल्लाह सुबहानहु ताला ने आलम जर ही में मौला हुसैन अलैहिस्सलाम से इस अजीम कुर्बानी का वादा ले लिया था। अब आइए दूसरा अहम नुक्ता क्या है। दूसरा अहम नुक्ता यह है कि अल्लाह सुबहानहु ताला की एक मुसल्लम सुन्नत है कि कोई भी अमल सिर्फ अल्लाह सुबहानहु ताला के लिए होगा तो वो बाकी रहेगा और जो अमल करने वाला है उसका तज़किरा भी बाकी रहेगा। उसने कुरान मजीद में आए करीमा एक नहीं कई आयात में इस हकीकत को वाज़े बयान फरमा दिया है। उज़कुरूनी अज़कुरकुम, तुम मेरा जिक्र करो, तुम मुझे याद रखो, मैं तुम्हें याद रखूंगा। मौला हुसैन अलैहिस्सलाम ने जो करबला में कारनामा सर अंजाम दिया वो खालिसतन लिल्लाह था। उस कारनामे में जर्रा बराबर ना हुसैन का नफ्स शामिल है, ना हुसैन की ख्वाहिश शामिल है,
ना हुसैन अलैहिस्सलाम की अपनी कोई मशीयत शामिल है। ये इतना खालिस अमल, ये इतना मुखलस कारनामा कि ना इससे पहले ऐसा कारनामा मुखलस नजर आता है, ना इसके बाद कोई इस तरह का कारनामा हो सकता है। ये इतना मुखलस और खालिस कारनामा है सिर्फ और सिर्फ अल्लाह सुबहान तआला के लिए। तो अल्लाह सुबहान तआला ने भी अपने वादे को निभाते हुए इसको इसी तरह ताजा रखा है, और इस तज़किरे के दबाने और मिटाने की बनु उमैया ने जो कोशिश की वो नाकाम हो गई, फिर बनु अब्बासिया ने कोशिश की, अल्लाह ने उसको भी नाकाम कर दिया, फिर मुसलसल सलातीन ने, हुक्मरानों ने, तागूती हुकूमतों ने, इक्तदार वालों ने बड़ी कोशिशें की कि तज़किरा हुसैन का दफन हो जाए, लोग हुसैन हुसैन कहना छोड़ दें, मगर अल्लाह सुबहानहु ताला ने जमाने के आगे बढ़ने के साथ साथ जिक्र हुसैन को भी इतना बढ़ा दिया कि आज दुनिया में कोई ऐसा गोशा नहीं जिस गोशे में तज़किरे हुसैन ना होता हो, कोई ऐसा कोना नहीं कायनात की इस रूए जमीन पर कि जहां पर हुसैन हुसैन की सदाएं बुलंद ना होती हों। क्यों ना हो ऐसा? क्योंकि हुसैन ने सब कुछ अल्लाह सुबहानहु ताला के लिए किया, और सब कुछ अल्लाह सुबहानहु ताला की उस अजीम रिजायत और खुशनूदी को के नजर कर दिया, और किसी चीज को अपने लिए नहीं रखा। ये कितना अजीम कारनामा है। खुद उसने दुआ अरफा में अपनी उस अज्म इरादे को और इस अपने अकीदे रासिख को और उस खुलूस कामिल को दुआ की शक्ल में बयान फरमा दिया है। दुआ अरफा पढ़िए तो आपको इसका अंदाजा होगा। इलाही मन वजदका मादा फकत, ए परवरदिगार जिसने तुझे पा लिया उसने क्या खोया, हकीकत में तू जिसको मिल जाए उसे किसी चीज के खो जाने का कोई गम नहीं होता, किसी चीज के जुदा होने पर भी वो मलूल नहीं होता, वो किसी चीज से ऐसे वाबस्ता नहीं है कि जिसकी जुदाई बर्दाश्त न करे। जो तुझे पा लेता है उसे सब कुछ मिल चुका होता है, मुझे उसके उसको किसी और चीज की जरूरत नहीं होती है। और इसके मुकाबले में फरमाया कि वो मन फकद का मादा वजद, और जिसने तुझे खो दिया, जिसने तुझे छोड़ दिया और तेरी राह से, तेरी मशीयत से, तेरी रिजा से जो मुनकता हो गया, उसने अगर सब कुछ पाया तो हकीकत में कुछ नहीं पाया। उसने क्या पाया है? वो तो तुझे खो करके सब कुछ खो चुका है। ये हुसैन अलैहिस्सलाम का विजन है, ये हुसैन अलैहिस्सलाम के उस दीद और निगाह का बेहतरीन तर्जुमानी करने वाला फिक्रा है, दुआया फिक्रा। तो यहां से समझ में बात आ जाती है कि जो हुसैन ही को सब कुछ जो अल्लाह ही को सब कुछ समझता है, उस हुसैन के लिए अल्लाह ने भी फरमा दिया है कि अब सब कुछ हुसैन का है, कायनात में कोई हुसैन के तज़किरे को नहीं मिटा सकता है। ये एक दूसरा अहम नुक्ता था। और तीसरे नुक्ते की तरफ आपकी तवज्जो में दिला करके बात को मैं मजीद आगे की मजलिसों में बयान करने के लिए छोड़ देता हूं। याद रखिएगा कि जो तीसरा नुक्ता है वो ये है कि अल्लाह सुबहानहु ताला ने हर एक को जिंदगी दी है और उसके साथ मौत भी रखी है। मौत और हयात को अल्लाह सुबहानहु ताला ने तमाम मौजूदात के लिए मुकर्रर फरमाया है, इसमें कोई दो राय नहीं है। मौत भी हक है और हयात भी हक है। इंसान को जिंदगी भी अल्लाह सुबहानहु ताला अता फरमाता है और मौत से भी उसे दोचार करता है, इसमें किसी तरह का कोई शक भी नहीं है। मगर कुछ हस्तियों को हयात तैयबा से नवाजता है, हयात पाकीजा हयात से नवाजता है, ऐसी पाकीजा हयात कि जब एक दफा अल्लाह सुबहानहु ताला से वो हयात तैयबा मिल जाती है तो फिर उसे
कोई न मार सकता है, न उसे कोई दबा सकता है, न उसके तज़किरे को कोई छुपा सकता है। अजीब है, अजीब। यह अल्लाह सुबहानहु ताला का वादा भी है और उसने अमलन ये काम करके दिखाया है। आइए सूरह नहल की इस आय करीमा की तरफ तवज्जो करें। सूरह नहल आयत नंबर 97 में अल्लाह सुबहानहु ताला ने फरमाया कि मन अमिला सालिहन, जो नेक अमल अंजाम दे, मिन ज़करिन औ उन्था, चाहे वो मर्दों में से हो या ख़वातीन में से हो, वह हुआ मोमिन, वो हकीकत में है मोमिन है, यानी हकीकत ईमान उसके अमल सालेह से मानी जाती है। खाली दावा करने से कोई मोमिन नहीं होता है। मोमिन की यहां पर तारीफ अल्लाह ने अजीब अंदाज में फरमाई है। मोमिन उसे नहीं कहा कि जो ईमान ले आए फिर अमल साले करे, फरमाया कि जो अमल साले करता है चाहे वो मर्द से हो या ख्वातीन से हो, वही मोमिन है। ईमान की शनाख्त और ईमान की पहचान अमल साले से है। यहां तो आप और हम अच्छी तरह से समझने लगे हैं। आगे अल्लाह सुभान व तआला ने फरमाया फलनुहयन्नहु हयातन तय्यबा, फिर हम उस मोमिन को हयात तय्यबा से जिला देते हैं, हयात देते हैं हयात तय्यबा, फलनुहयन्नहु हयातन तय्यबा, फिर वलनज़ियन्नहुम अजरहुम बिअहसन मा कानू यअमलून, जो कुछ उन्होंने अमल किया ना उससे भी बेहतर अज्र से उन्हें जजा देते हैं। याद रखिएगा कि यहां पर अमल, अमल सालेह और ईमान, इन दो को अरकान हयात तय्यबा बताया गया है। हयात तय्यबा यानी पाकीजा हयात, पाकीजा जिंदगी, तय्यब ताहिर जिंदगी। ये जिंदगी अल्लाह किसको अता फरमाता है जिसके अंदर ये दो चीजें हों, ईमान और अमल साले। अब वो हयात तय्यबा भी उसी की निस्बत से उसे मिलती है, यानी जितना उसका ईमान और जितने उसके अमल साले हैं उतनी मिकदार में उसे हयात तय्यबा मिलती है और अज्र भी उसके अमाल का उससे बेहतर अलबत्ता अल्लाह सुब्हान व तआला अता फरमाता है। तो इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब यह हुआ कि हयात तय्यबा भी लोगों के ईमान और अमल सालेह के एतबार से मुख्तलिफ है। सबकी हयात एक जैसी हयात तय्यबा नहीं है। किसी की हयात तय्यबा है 10%, किसी की 20%, किसी की 30%, किसी की 40%। किस एतबार से? उसके ईमान और उसके अमल सालेह के एतबार से। तमाम नेक कामों में सबसे अफजल नेक अमल अल्लाह की राह में शहादत है, उसके बाद फिर कोई अमल ही नहीं है ना। सब कुछ अल्लाह की राह में कुर्बान कर देना, ये तमाम नेक कामों में, आमाल सालेहात में टॉप पर आने वाला अमल है, औज पर आने वाला अमल है। और फिर ईमान, ईमान ऐसा के बदन जख्मी, खून जारी, मुसीबतों का हमला और गमों में चूर कोई उसका बंदा है कायनात में अकेले हुसैन है, कि जो जलती रहती पर सर रख के कहता इलाही ला माबूद सिवाक, ऐ परवरदिगार इस आलम में, इस हालत में, इस मेरी कैफियत में ये कह रहा हूं कि मेरा सिवाय तेरी जात के कोई माबूद नहीं। औज पर ईमान,
औज पर अमल सालेह, तो अब उसकी हयात तैयबा के आम इंसानों जैसी हयात तैयबा है? नहीं, उसकी हयात तैयबा गोया उस हय कयूम की हयात से मुत्तसिल हो गई है। यानी जब तक अल्लाह सुबहानहु ताला की हयात इंसानों की समझ में आती रहेगी, उस वक्त तक हुसैन के जिंदा होने की भी उन्हें खबर होती जाएगी। चुनाचे चाहे किसी भी मुल्क में, किसी भी शहर में, किसी भी सरजमीन पर हुसैन की मारिफत और पहचान करवाई जाती है तो हर पाक दिल हुसैन का हो जाता है और वो हुसैनी बन जाने के लिए तड़प उठता है। आज अफ्रीका में देखिए, आज इंडोनेशिया में देखिए, आज दुनिया की किसी भी दूर से दूर इलाके में जाके देखिए, तो पाक दिल इंसानों को हुसैन ने अपना बना लिया है। अज़ीज़ाने गिरामी, आज की शब आम तौर से एक शहजादे, वो भी नन्हे नन्हे से शहजादे, जिसे हम नन्हे मुजाहिद कहते हैं, उस शहजादे से मंसूब करके मजलिसों में मसाए पड़े जाते हैं। समझ गए होंगे मैं किस नन्हे शहजादे की बात कर रहा हूं। ये वही है कि जो सिर्फ चंद दिनों का था, अपने बाबा कि आगोश में हुमकता हुआ आ गया था, सीने से हुसैन ने लगाया था और इस बच्चे की शहादत से हुसैन को सुरखरू भी होना था, इसलिए करबला में उसको लेकर भी आए हैं और उसकी शहादत का भी अजीब गरीब हाल है जिसको बयान किया जाता है। सब जानते हैं कि जब आशूर का दिन आया, जब एक एक जानिसार इजाजत लेकर अल्लाह की राह में कुर्बान हो चुका, तो जब बनी हाशिम की बारी आई, बनी हाशिम के जवान भी एक एक करके गए और राह खुदा में अपनी कुर्बानियां पेश कर दी, आखिर में कोई जब न रहा तो हुसैन अलैहिस्सलाम दुश्मनों के मुकाबिल में तलवार लिए तशरीफ लेकर आए और जौहर शजाअत को अभी दिखाना ही चाहते थे कि अचानक खैमों से रोने की आवाज बुलंद हुई। आवाज गिरिया इस कदर बुलंद थी कि हुसैन मैदान कारजार से लौटे, खैमों की तरफ आए, पूछा क्या बात है, अभी हुसैन जिंदा है, किस बात ने तुम्हें रुलाया है और इस रोने का असल सबब क्या है? बीबी ने ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने फरमाया कि ऐ माजा हुसैन, जब आपने मैदान करबला में आवाज इस्तिगासा बुलंद की थी, फरमाया था हल मिन नासिरिन यंसुरनी, हल मिन मुगीथिन युगीथुनी, तो ये आपका नन्ना सा बच्चा है कि उसने अपने आप को झूले से गिरा दिया है, ऐसे लगता है जैसे अपने बाबा की आवाज सुनकर लबैक कहता हुआ बच्चा झूले से अपने आप को गिराया है, लगता है कि प्यास से उसका दम भी निकलने वाला है। हुसैन ने उस लाड़िले को अपने सीने से लिया। अब हुसैन ने हुज्जत तमाम करने के लिए एक ऐसा कारनामा करबला में रकम किया कि जिसके बाद हुसैन की हक्कानियत के झंडे कायनात पर छा गए। जानते हैं हुसैन ने क्या किया? अबा के दामन से चेहरे अली असगर को छुपाया और अपने आगोश में अली असगर को लेकर मैदान करबला की तरफ रुख किया, दुश्मनों के मुकाबिल में खड़े हो गए, मुख्तसर सी तकरीर फरमाई और फरमाया
फौज अशकिया, अगर तुम्हारे सामने नाकिस में हुसैन खताकार है तो जरा इंसाफ से बताओ कि ये नन्ना सा बच्चा भी कसूरवार है कि इसने भी कोई खता की है? अगर नहीं तो तुम में जो भी साहेब औलाद है, इस नन्हे से बच्चे के पानी का कोई इंतजाम करे, कोई है जो इस बच्चे की प्यास बुझाए? ये कहकर मेरे मौला ने इत्माम हुज्जत के लिए जलती रहती पर अली असगर को लिटा दिया। अब वो बच्चा भी जो अभी तक रोता था खामोश भी हो गया है और चिलचिलाती धूप में जलती रहती पर लेट कर मजीद रोने के बजाय खामोश हो जाता है। बच्चा भी अजीब हुज्जत खुदा के बेटे होने का सबूत पेश करता है, अपने रुख को दुश्मनों की तरफ रुख करके अजीब गरीब मुस्कुराहट अपने खुश्क होठों में पैदा करता है, जिसके बाद इनकलाब सा पैदा होने लगता है। फौज अश्किया में लोग फूट फूट कर रोने लगे हैं, करीब है कि इनकलाब आ जाए, मगर उमर साथ ने आवाज दी, अजीब आवाज, ए हुरमला इक्ता कलाम अल हुसैन, हुसैन के कलाम को मुनकता क्यों नहीं करता? मालूम होता है कि ये जो खामोश मुस्कुराता हुआ बच्चा हुसैन का कलाम बन गया था और इस कलाम में हुसैन का असर हर एक पर होने लगा था। इक्ता कलाम अल हुसैन, हुरमला ने तीर से शोभा चलाया। आप सब जानते हैं हुसैन ने एक मरतबा फिर उस लाल को अपने सीने से लगा लिया, सनसनाता हुआ तीर आया और बाजुए मौला को छेद के बाद हल्कों में अली असगर से गुजर गया। वो जो नन्ना सा लाल हुसैन का था, हाथ में उस नन्ने से मुजाहिद का खून मेरे मौला ने लिया। चेहरे पर मला रब्बना तकब्बल हादल कुर्बान, परवरदिगार मेरी इस आखिरी कुर्बानी को भी कबूल फरमा। इन्ना लिल्लाह वा इन्ना इलैहि राजिऊन।